हेलो गाइस, वेलकम टू माय विशाल टेक्निकल में। गाइस मैंने एक पार्सल मंगाया था जो क्लास टी एम्पलीफायर, उसका अनबॉक्सिंग करते हैं फटाफट। इसको यहाँ से इसको फाड़ेंगे, इसको निकाल लेंगे। छोटा सा बॉक्स निकलेगा जिसमें क्लास टी एम्पलीफायर है। अभी इसमें एक पैकेट में है, प्लास्टिक के थैले में मेरा प्लास्टिक का। इसको खोलते हैं फटाफट। इसके साथ ये सारा सब सामान मिला हुआ है। ये इसका कनेक्टर है जो ब्लूटूथ कार्ड में लगेगा। ये वाले ब्लूटूथ कार्ड में लगेगा। और यहाँ पे 3 नॉब दिया है, पोसेंटोमीटर वॉल्यूम वाला। और यहाँ पे 4-8 दिया है। इसका स्क्रू जो लगा के कहीं भी फिटिंग कर सकते हैं। इसको रखते हैं साइड में। बात करते हैं हमारा मेन बोर्ड। एक रह गया, ये रहा। इसका लुकिंग मस्त है। इसमें पहला दिया हुआ है ये है वॉल्यूम, फिर उसके बाद ये है बेस, फिर इसके बाद है ट्रेबल। और ये जो दो टर्मिनल दिख रहा है, इसमें स्पीकर 2 कनेक्ट हो सकता है, 50-50 वाट का। और यहाँ पे इसकी आईसी हिट सिंक मस्त दी है। इसमें हीट सिंक बढ़िया दी है। इसमें है IC 3116D2H है। अंदर इसकी लगी हुई है, आप देख सकते हैं इसके अंदर लगी हुई है, आपको दिख रही होगी। और यहाँ पे 4 कैपेसिटर दिया है 100F का। और बस इतना दिया है, चाइना कंपनी का माल है। चलिए इसका बोर्ड तब तक हम लगाते हैं कनेक्शन। तब तक लिए मिलते हैं अगले वीडियो। नमस्कार, बाय बाय। लाइक सब्सक्राइब भी कर देना प्लीज़।